नमस्कार दोस्तों, ग्याजट्स डॉट शिक्षा वेबसाइट की यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है अमर। दोस्तों, इस प्रेजेंटेशन में हम लोग अनबॉक्सिंग करने वाले हैं वी मैक्स वॉग टावर स्पीकर का। इसके बारे में मैं ऑलरेडी प्रेजेंटेशन कर चुका हूं। इस स्पीकर के बारे में ऑलरेडी मैं बता चुका हूं अपने चैनल पर। चूँकि यह स्पीकर मुझे बहुत पसंद है तो यह मैंने खुद के लिए ख़रीदा है, अपने घर के इस्तेमाल के लिए ख़रीदा है। तो मैं वही सारी चीज़ों का प्रेजेंटेशन करता हूँ, उन्हीं सारी चीज़ों को का रिव्यू करता हूँ जो मुझे खुद भी पसंद होता है। और जब मुझे उसकी आवश्यकता होती है तो मैं खुद भी उसको ख़रीदता हूँ। तो आइए करते हैं इसका अनबॉक्सिंग। यह टावर स्पीकर मैंने ख़रीदा अपने गांव के घर के लिए। तो आज ही यह डिलीवर हुआ है अमेज़न से। और अगर आप भी इसको ख़रीदना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है ख़रीदने का, जहाँ से आप इसको ख़रीद सकते हैं। तो आइए करते हैं इसका अनबॉक्सिंग, जिसमें मदद करेगा मेरा भांजा सौरभ। चलो सौरभ, शुरू हो जाओ। फाड़न तेजी से। इसका मैक्स ऑडियो आउटपुट है 60 वाट। इसमें दिए गए हैं ब्लूटूथ कनेक्शन, यूएसबी, ऑक्सिन, ऑडियो क्वालिटी ज़बरदस्त है इस स्पीकर का। इसमें दिए गए बेस बूस्ट के भी फीचर, इसके बारे में आप विस्तार से जान सकते हैं हमारे प्रेजेंटेशन के द्वारा, जिसका लिंक मिल जाएगा आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। उल्टा करो ना करा, सीधा कर, उल्टा मतलब सीधा करा करा। तो ये रात का समय जब मैं यह वीडियो बना रहा हूँ तभी टाइम हो चुका है, लगभग रात के 9 बज चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें दिया गया यूएसबी पोर्ट, वॉल्यूम कंट्रोल, बेस बूस्ट के ऑप्शन, ये रहा बेस बूस्ट के ऑप्शन, ये है वॉल्यूम कंट्रोल, और ये है ऑन बोर्ड कंट्रोल्स। ये है माइक इन का पोर्ट, माइक भी जोड़ सकते हैं इसके साथ। और ये सारे इसमें 1 2 3, ये 3 स्पीकर्स दिए गए हैं। और ये है आपका सब बूफर, बूफर ड्राइवर है। कल सुबह भी मैं जब दिन की रोशनी में इसको दिखाऊंगा, या इसको मैंने अनबॉक्स किया अपने कमरे में। यहाँ पे इस रूम में जल रहा है बस एक छोटा सा लाइट, इसीलिए क्लैरिटी बहुत बढ़िया नहीं है। दिन में दिखाऊंगा यह स्पीकर कैसे दिखता है। वुडन कैबिनेट है इसका, तो ऑडियो क्वालिटी इसकी ज़बरदस्त है। और पीछे ये आप जैसे कि देख सकते हैं, ये दिया गया है इनपुट पोर्ट। चूँकि मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ, इसमें ब्लूटूथ भी है, चूँकि मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ इसको प्ले करने के लिए, इसके ऑडियो क्वालिटी को सुनने के लिए। वैसे मैंने इसके ऑडियो को सुना है और इसीलिए मैंने इसको रिव्यू किया था, इस पर प्रेजेंटेशन किया था। हम लोग इस यूट्यूब चैनल पे उसी सारे प्रोडक्ट का रिव्यू करते हैं, अनबॉक्सिंग करते हैं, रिव्यू करते हैं, प्रेजेंटेशन करते हैं, जिसको हम लोगों ने देखा है, सुना है, जिसके बारे में हम लोग 100% कॉन्फिडेंट रहते हैं। तो जब मुझे ख़रीदना था एक टावर स्पीकर घर में, अपने घर में इस्तेमाल के लिए, गांव के घर में इस्तेमाल के लिए, तो मैंने वही ख़रीदा जिस पर मैंने प्रेजेंटेशन किया था। तो ये है वी मैक्स वॉग, और इसके बारे में विस्तार से जान सकते हैं हमारे प्रेजेंटेशन के द्वारा, जिसका लिंक दिया गया है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ इसके ऑडियो को सुनने के लिए, इसीलिए मैं रोक नहीं पाया। मैंने कहा चलो ठीक है, नो प्रॉब्लम, लाइट कम है तो क्या हुआ, फिर भी इसको अनबॉक्स करते हैं। कल मैं फिर से इसका ओवरव्यू दिखाऊंगा, कैसे यह दिखता है वो मैं दिखाऊंगा कल आपको, तो उससे आपको समझ में आएगा कितना बढ़िया है स्पीकर। अगर आपको चाहे लाउड एंड क्लियर साउंड, अगर आप सुनना चाहते हैं गाने बेहतरीन साउंड में, बेहतरीन आवाज़ में, तो यह टावर स्पीकर आपके पास होना ही चाहिए। तो चलिए इस पर प्ले करते हैं, कुछ बेहतरीन सॉन्ग्स प्ले करते हैं इस पर, जिससे आपको एक आइडिया आएगा कि कितना बढ़िया है इसका साउंड क्वालिटी। ठीक है। The Bluetooth device is connected successfully. वॉल्यूम कम करा था। साफे कम कर रखी हो। खोल दो। हाँ,
सुना दे।